तो दोस्तों, जिस तरीके की लोकेशन हम ढूंढ रहे थे, आखिर में आकर हमें बहुत मेहनत के बाद इस तरीके की लोकेशन मिल गई है। देखिए दोस्तों, जहाँ तक आपकी नज़र जाती है हरे भरे खेत खलियान और काफ़ी साफ़ सुथरी जगह है और रोड के नज़दीक भी है। दोस्तों, ऊपर पहाड़ में तो बारिश ही बहुत ज़्यादा हो रही थी और सब साइडों में पानी भरा हुआ था, जिस कारण हम कैंप नहीं कर पाए। लेकिन हमने अब यहाँ कैंप करने का निर्णय ले लिया है। दोस्तों, एक अच्छी लोकेशन मिलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि तो हमने लोकेशन पहले से देख के रखी हो, एकदम अचानक कहीं ऐसे। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये केचुआ का 3% टेंट है। इसे अकेला बंदा आसानी से स्टोर कर सकता है। तो इस तरीके की इसमें स्टिक आती है, इनको जोड़कर एक बड़ी स्टिक बनाई जाती है। दोस्तों, बारिश अभी बंद हुई है, इसके बावजूद भी गर्मी बहुत है। ये जगह है कि बारिश दोबारा आने की है।
तो दोस्तों आपने देखा कितनी आसानी से हमारा ये केचुआ का 3% टेंट हमने कितनी आसानी से जो है अकेले बंदे ने ही इसको लगा लिया। अभी इसमें कुछ अटैचमेंट बांधने बाकी हैं ताकि बारिश आने पर ये हवा में ना उड़े, तो वो मैं बांधता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम अपने टेंट में हैं। दोस्तों बारिश होने के बाद थोड़ी उमस हो गई है, बहुत ज़्यादा गर्मी अभी हमें एहसास हो रहा है। तो देखते हैं मौसम थोड़ा शाम होते होते तो और भी ज़्यादा ठंडा हो ही जाना है, बाकी बारिश आ गई तो हमें दिक्कत हो सकती है। तो अब हम कुछ अपने खाने के लिए बनाते हैं, चलते हैं टेंट से बाहर। तो दोस्तों हमारा सेटअप तैयार हो चुका है, तो अब हम करते हैं पहले कॉफ़ी की तैयारी, उसके बाद हम मैगी बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों पहले गर्म पानी कर लेते हैं। दोस्तों थोड़ी सी सोयाबीन की बड़ी भी जो है पानी में भिगो लेंगे। दोस्तों हमारी कॉफ़ी रेडी हो गई है बनकर। थोड़ा सा आदमी हम इसको पका लेंगे। दोस्तों मैगी बन के हो गई है तैयार, करते हैं इसको टेस्ट। वैसे तो दोस्तों मैगी में आप बहुत सारी आइटम डाल सकते हैं, लेकिन कैंपिंग में तो बस यही होता है जो अपने पास है डाल दो। अभी हमने इसमें सिर्फ सोयाबीन की बड़ी ही डाली है, देखते हैं कैसा स्वाद है। देखने में तो दोस्तों बड़ी यम्मी लग रही है, बाकी स्वाद करने पर पता चलेगा कैसा स्वाद है। मज़ा आ गया दोस्तों, बहुत बढ़िया। दोस्तों खाना बनाने में आपको बड़ा बहुत आता है अगर आप खाना बनाना जानते हैं, और वो मज़ा और बढ़ जाता है जब साथ में ग्रुप हो। अकेले खाने में इतना मज़ा नहीं आता। टेस्ट बढ़िया है दोस्तों, लेकिन एक कहावत ये भी है कि अपनी खीर किसी को खट्टी नहीं लगती। मसाले में दोस्तों मैगी मसाले के साथ 2 काली मिर्च और लौंग डाल दो तो टेस्ट और ज़्यादा आ जाता है। दोस्तों वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, हम खाने को फटाफट फिनिश करते हैं, उसके बाद मिलते हैं आपसे।
तो दोस्तों खाना हो गया है फिनिश। अब हम करेंगे थोड़ी देर आराम। तब तक के लिए हम आपसे चाहेंगे इजाज़त। तो आपको वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। तो दोस्तों तब तक के लिए बाय बाय।